Good morning, students. Today we will learn distribution of rainfall. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल अर्थात वर्षा का वितरण। भारत के कुछ ऐसे हिस्से हैं जहां अधिक बारिश होती है और कहीं कम बारिश होती है, कहीं ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा अधिक। तो इसके वितरण के बारे में यहाँ समझते हैं। भारत के वेस्टर्न कोस्ट के इलाके और नॉर्थ ईस्ट का जो पार्ट है अर्थात पश्चिमी तटीय जो इलाके हैं, जो कर्नाटक केरल से तट से जुड़ा हुआ है, समुद्र तट से जुड़ा हुआ इलाका है, और उत्तर पूर्व में असम और जो मेघालय जैसे राज्य हैं, इन इलाकों में सबसे अधिक बारिश लगभग 400 सेंटीमीटर से अधिक बारिश दर्ज की जाती है। वहीं कुछ ऐसे हिस्से हैं जहां 60 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती है, जैसे कि राजस्थान का पश्चिमी भाग है, उससे सटे हुए पंजाब, हरियाणा और गुजरात के पार्ट्स हैं। तो इन हिस्सों में 60 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती है। तो हमने देखा कि एक तरफ कुछ ऐसे भाग हैं जहां 400 सेंटीमीटर से अधिक बारिश होती है साल में, और कुछ ऐसे भी इलाके हैं जहां 60 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती है। जहां कम बारिश होती है ऐसे इलाके हमारे देश में डेक्कन प्लेट्यूज, जो दक्कन का पठार का इलाका है, और सह्याद्री के पूर्व का हिस्सा है, वहाँ भी कम बारिश दर्ज की जाती है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर का लेह का इलाका जो है वो सबसे कम बारिश के लिए जो है जाना जाता है। इसके अलावा जो स्नोफॉल की घटना है, जो हिमपात की घटना है, वो हिमालयन रेंज में पाई जाती है, इसके अलावा और कहीं नहीं पाई जाती। तो इस तरह से जो वर्षा का वितरण है वो हम देख पा रहे हैं कि अलग अलग भागों में अलग अलग है। तो जिन इलाकों में सबसे अधिक बारिश और 60 सेंटीमीटर से कम बारिश की बात बताई गई, उसके अलावा देश के वे हिस्से आते हैं जहां न तो अधिक बारिश होती है और न ही कम बारिश होती है, वहां मॉडरेट रेनफॉल दर्ज किया जाता है। अब वर्षा के जो नेचर के बारे में बताया जा रहा है कि ऐसा नहीं है कि हर साल बारिश जिन इलाकों में एक जैसा हुआ तो हर साल वैसा ही होगा, उसमें वेरिएशन भी होता है, और यह वेरिएशन उन इलाकों में सबसे ज़्यादा होता है जहाँ पे कम बारिश का जो मौसम बनता है। अर्थात एक वर्ष में जो बारिश दर्ज की जाती है जिस इलाके में, अगले साल ऐसा हो सकता है कि वहाँ उससे भी कम या ज़्यादा बारिश हो सकती हो। फिर भी जिन इलाकों में सबसे कम बारिश का एरिया है, जैसे कि जो पश्चिमी राजस्थान का पार्ट पढ़ा हमने, या फिर गुजरात के इलाके हैं, या लिवार्ड साइड ऑफ वेस्टर्न घाट। लिवार्ड साइड का मतलब होता है पवन के विमुख, वे स्थान जहाँ पे मानसून विंड्स नहीं पहुँच पाती, तो वहाँ बारिश नहीं होगी। तो इन इलाकों में जो वेरिएशन है वो सबसे ज़्यादा है, एक साल से दूसरे साल के वर्षा में अंतर पाया जाता है। और यही कारण है कि हमारे देश के कुछ ऐसे भाग हैं जहाँ तो एक समय बारिश अधिक होने के कारण फ्लड, बाढ़ की स्थिति होती है, तो दूसरी ऐसे भी एरियाज हैं जहाँ पे ड्रॉट प्रोन एरियाज कहलाते हैं, अर्थात वहाँ पे कम बारिश के कारण सूखा का क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो इसको हम जो 4.6 और 4.7 फिगर है, जिसमें कि एक तो जून से सितंबर महीने के बीच बारिश को दिखाया है, जो ये 400 सेंटीमीटर से अधिक वाले हिस्से हैं, जैसे कि ये डार्क किया हुआ है बिल्कुल यहाँ पे, या फिर ये जो पश्चिमी तट का इलाका है, या फिर जो उत्तर पूर्व के ऐसे इलाके हैं जहाँ पे सबसे अधिक बारिश दर्ज की गई है, वो ये मासिन राम जो है यहाँ पर ही होता है, ये उत्तर पूर्व के ऐसे मेघालय के हिस्से में आता है। तो यहाँ 400 सेंटीमीटर से अधिक बारिश है, 200 से 400 के बीच में जो एरियाज हैं वो उससे कम डार्क है ये वाले। तो इसी तरह से ये तो सिर्फ जून से सितंबर महीने की बात है। अगर हम वार्षिक रूप से एक साल के अंदर में अगर देखें कि किन हिस्से में सबसे अधिक बारिश होती है, तो उसके लिए ये पश्चिमी तट का इलाका और मुख्य रूप से है। इसके अलावा उत्तर पूर्व का जो भाग है जहाँ पे सबसे अधिक बारिश होती है वो मेघालय का ये पार्ट है, असम का ये पार्ट है। तो ऐसे इलाके हैं जहाँ सबसे अधिक बारिश होती है। इसी तरह से सबसे कम बारिश के लिए यहाँ 0 से 20 सेंटीमीटर, 20 से 40 सेंटीमीटर, इस रंग के हिसाब से आप इसमें ढूंढ सकते हैं कि किस भाग में हमारे ऐसे हैं जहाँ पे कम और अधिक बारिश होती है। अब जो अगला टॉपिक है वो है मॉनसून एज यूनिफाइंग बॉन्ड। मॉनसून को हमारे देश में एकता का परिचय देने वाली को एकता का परिचय इसलिए है क्योंकि पूरा देश जुड़ जाता है। कैसे, अभी समझते हैं।
जो उत्तरी भाग की हम बात करें, भारत के उत्तरी भाग की अगर विशेषता देखें तो हिमालय जो भारत के उत्तर में पाया जाता है, उसके कारण हमारे जो भारत के क्षेत्र में मध्य एशिया से आने वाली ठंडी हवाएं हैं वो रुक जाती हैं, क्योंकि हिमालय के ऊंचे पर्वत के कारण वो हवाएं भारत में प्रवेश नहीं कर पाती। इस कारण से हाई लैटीट्यूड होने की वजह से, जो ऊंचे अक्षांश के होने के बावजूद भी, ऊंचे अक्षांश का मतलब यहाँ ये है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर 23.5 डिग्री नॉर्थ है, तो उसके ऊंचाई, उसके ऊपर जो भाग है, उत्तरी भाग है, जिसको सब ट्रॉपिकल रीजन कहते हैं। तो इन मतलब ऊंचा, ये जो अधिक अल्टीट्यूड्स हैं, अधिक जो ये अक्षांश हैं 23.5 डिग्री से ऊपर, तो इसके बावजूद भी यहाँ वैसे होना ये चाहिए कि तापमान जो है वो कम होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सूर्य की रोशनी जो है, सूर्य की जो किरणें हैं वो तेज़ नहीं पहुँच पाती, लेकिन फिर भी उसके कंपेयर में टेम्परेचर हाई होता है, तापमान अधिक होता है इन भागों में। उसका कारण ये है कि जो ये मध्य से आने वाली ठंडी हवाएं हैं वो रुक जाती हैं, हिमालयन रेंज जिसको रोक लेते हैं। इसी तरह से अगर हम दक्षिणी भाग की बात करें तो दक्षिणी भाग में जो प्लेटूज एरियाज है, जो पेनिनसुलर प्लेटूज एरियाज है, प्रायद्वीपीय पठार का इलाका है, वो वहाँ के समुद्र के कारण प्रभावित होते हैं। ये प्रायद्वीपीय पठार समुद्र से 3 तरह से घिरे होते हैं, और इस कारण जो यहाँ का टेम्परेचर है वो मॉडरेट होता है। यहाँ ना तो अधिक तापमान होता है, ना ज़्यादा कम तापमान होता है, क्योंकि समुद्र तट का जो इलाका है, वो समुद्र तट का इलाका जल के कारण, जल के होने के कारण जो ना तो अधिक गर्म ना तो अधिक ठंड होता है, इसको हम पहले भी समझ चुके हैं। तो यहाँ समुद्र का प्रभाव होता है, और इस कारण यहाँ जो टेम्परेचर में वेरिएशन है वो न के बराबर देखा जाता है। तो जहाँ उत्तरी भाग में हिमालय की विशेषता हमने समझा, दक्षिणी भाग में समुद्र के कारण प्रभाव होता है वहाँ के आसपास के क्षेत्र में, तो पूरे देश को जोड़ने वाला फिर इसमें मॉनसून को माना जाता है कि नो डाउट कि जो मॉनसून है वो एक देश को जोड़ने का काम करता है। कैसे? क्योंकि ये मॉनसून की जो हवाएं हैं वो पूरे देश में घूमती है, दक्षिणी भाग में भी और उत्तरी भाग में भी ये बारिश कराती है। इसके कारण जो पवन की दिशा है ऋतुओं के अनुसार बदलती रहती हैं, और इससे एक चक्र बनता है पूरे साल में, जो अलग अलग ऋतुओं के अलग अलग सीजन के हिसाब से जो एक सीजन बनता है, उससे लय प्रदान, लय का मतलब एक फिक्स्ड इंटरवल पे वो रिपीटिशन होता है। तो इसीलिए यहाँ पे इस चीज़ को बताया गया है कि जो इंडिया में सीजनल जो अल्टरनेशन ऑफ विंड सिस्टम है, इसके कारण एक रिदमिक साइकिल जो है सीजन का बनता है। सीजन जो है वो बदलते रहते हैं, और पूरे साल में इस तरह से फिर दोबारा से अगले साल, फिर अगले साल, तो ये एक साइकिल बनता है और रिदमिक लय बन जाता है, लोगों का इससे जुड़ाव महसूस हो जाता है। हालांकि जो ये रेनफॉल है, जो मानसून विंड्स है, वो अनसर्टेनिटी है। इसकी जो अनसर्टेनिटी का कारण हम पहले भी पढ़ चुके हैं, कई क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, अर्थात कि ये एक समान नहीं होता, ना तो इसका फिक्स होता है कि कहीं कम या कहीं ज़्यादा बारिश हो रही है तो वहाँ वैसा ही होगा, और साथ ही अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन भी है। मतलब कि अभी हमने जस्ट पढ़ा ऊपर में कि देश के अलग अलग हिस्सों में जो वितरण है वो अलग अलग प्रकार से होती है, फिर भी इसको हम कहीं ज़्यादा देश को जोड़ने का परिचायक मानते हैं, क्योंकि जो भारत के जो भाग हैं उसमें चाहे जीव हो, जंतु हों, प्लांट्स हों, या फिर खेती के जो एग्रीकल्चरल कैलेंडर्स हैं, खेती के जो काम हैं, वो सब चीज़ मॉनसून के और या फिर हम अगर अपने मौसम के त्यौहार की बात कर लें, अलग अलग जो त्यौहार हम मनाते हैं वो सब हम इस मॉनसून से जुड़ा हुआ पाते हैं। क्योंकि हर साल लोग जो है यहाँ बारिश आने का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि बारिश के आने से जो खेती का काम है, जो एग्रीकल्चर काम है, वो बढ़ जाता है, उससे जुड़ जाता है, उसके कारण खेती में तेज़ी हो जाता है। और चाहे देश का उत्तरी भाग हो, चाहे वो दक्षिणी भाग हो, हर इलाके में, वेस्ट हो चाहे ईस्ट हो, किसी भी इस हिस्से की बात करें तो वो मानसून आने का प्रतीक्षा करते हैं, और मानसून से उनके आने का मतलब यह है कि उनके खेती के कार्य बढ़ जाना, और इस तरह से पूरा देश जो है वो जुड़ जाता है।
साथ ही इस टाइम जब बारिश होती है तो उसके कारण जो सभी नदियां हैं वो आपस में जुड़ जाती हैं, और इस तरह से देश की सभी नदियां मानसून विंड्स के कारण जो देश में बारिश होती है वो सभी नदियों को जोड़ने का काम करती हैं। जल का जो स्तर है वो पूरे देश के नदियों का एक समान हो जाता है, तो इसलिए भी इसको यूनिफाइंग माना जाता है, एकता का परिचायक माना जाता है। थैंक यू।